بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویورز السلام علیکم۔ جیسا کہ ہیڈنگز آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، آج ہمارا ٹاپک ایک جنرل ٹاپک ہے، سینٹینس کلاز فریز، ان کو ڈیفائن کرنا۔ واٹس اے سینٹینس، واٹس اے کلاز اینڈ واٹس اے فریز، یہ ایک بڑا جنرل کوئسچن ہے، اسٹوڈنٹس کر رہے ہیں کمنٹ سیکشن میں مجھ سے، اور پرابلم یہ ہے کہ مختلف چینلز پر اور مختلف جگہوں پر یہی بتایا جا رہا ہے بچوں کو کہ سینٹینس از اے گروپ آف ورڈس، جب کلاز کے بارے میں پوچھتے ہیں تو کلاز از اے گروپ آف ورڈس، اچھا فریز کے بارے میں آپ پوچھ کر دیکھیں تو جواب آتا ہے فریز از اے گروپ آف ورڈس۔ ارے بھائی، تینوں کا ایک ہی جواب، بات صحیح ہے، سینٹینس از اے گروپ آف ورڈس، کلاز از آلسو اے گروپ آف ورڈس اینڈ فریز از آلسو اے گروپ آف ورڈس۔ لیکن ایک بات میری یاد رکھیے گا، دنیا میں ایک اصول بنا لیجیے، سملیرٹیز کنفیوزس، ڈفرینسز ٹیچ اس۔ وین وی بگن ٹو ڈفرینشیٹ بٹوین ٹو اور مور تھنگس، وی کم ٹو نو دا فیکٹس اباؤٹ دیز تھنگس، the functions of these things. So always find out the differences between the things to know about them. ان کے بارے میں جاننے کے لیے انہیں ڈفرینشیٹ کیجیے، تب آپ کو پتہ چلے گا ان کے فنکشنس کیا کیا ہیں۔ اگر ان کی سملیرٹیز کو تلاش کریں گے تو سملیرٹیز سے کیا ہوگا کہ وہ کنفیوژنس کریٹ ہوں گی۔ جیسے یہاں ہوا، ہم نے کہا جناب یہ بھی گروپ آف ورڈس ہے، یہ بھی گروپ آف ورڈس ہے، یہ بھی گروپ آف ورڈس ہے، بچہ کنفیوز ہو گیا، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ ایک ساتھ نہیں ہوتا، تین مختلف وقتوں میں ایک ہی اسٹوڈنٹ ایک ہی ٹیچر سے اگر پوچھتا ہے، آج پوچھ لیا سر سینٹینس کیا ہوتا ہے، اس نے بھائی گروپ آف ورڈس کو کہتے ہیں، ہاں میننگز ہوتے ہیں اس میں۔ دو چار دن کے بعد اس بچے نے پوچھا سر یہ کلاز کیا ہوتا ہے، تو ٹیچر نے کہا بھائی گروپ آف ورڈس کو کہتے ہیں، اسے میننگز نہیں ہوتے، سینس نہیں ہوتا۔ اچھا جی، کچھ دنوں بعد پھر اس بچے نے پوچھا سر یہ فریز کیا ہوتا ہے، ٹیچر نے کہا وہ بھی گروپ آف ورڈس ہوتا ہے۔ ارے بچہ ہو گیا کنفیوز، اس کنفیوژن سے بچنے کا طریقہ کیا، ڈفرینشیٹ کیجیے۔ آئیے دیکھتے ہیں ڈفرینسز کیا ہیں۔ سینٹینس از اے گروپ آف ورڈز وچ مسٹ ہیو کمپلیٹ میننگز اینڈ سینس۔ ابھی میں ایکسپلین کروں گا ان کو، پہلے ڈیفینیشن بتا دوں۔ must have complete meanings and sense، یہاں شرط ہے، complete meanings and sense کا ہونا لازم ہے، اس کے بغیر سینٹینس نہیں کہلائے گا۔ اور اس کے علاوہ دو فنکشنز، prudent، essential، لازم ہے، ایک سبجیکٹ کے بغیر سینٹینس نہیں بنے گا۔ سبجیکٹ مینس واٹ از دا سینٹینس اباؤٹ، تو سینٹینس بن ہی نہیں سکتا سبجیکٹ کے بغیر، سینٹینس بن ہی نہیں سکتا سبجیکٹ کے بغیر، ٹھیک ہے نا۔ جن لوگوں کو کنفیوژن ہو رہی ہے اس بات میں، وہ میرا پہلا لیکچر دیکھیں، واٹ از سبجیکٹ، کلیئر ہو جائے گی۔ بغیر سبجیکٹ کے سینٹینس نہیں بنتا، بغیر ورب کے بھی سینٹینس نہیں بن سکتا، ناممکن ہے۔ یہ دونوں فنکشنز سینٹینس کے ایسنشل فنکشنز ہیں، ان کے بغیر سینٹینس بن نہیں سکتا۔ تو دو چیزیں لازم ہو گئیں، ایک تو کمپلیٹ میننگز اینڈ سینس کا ہونا لازم ہے، دوسرے سبجیکٹ اور ورب کا ہونا لازم ہے، تب کہلائے گا سینٹینس۔ لیکن کلاز میں ایسی کوئی شرط نہیں ہے، کلاز از اے گروپ آف ورڈز وچ مے ناٹ ہیو کمپلیٹ میننگز اور سینس۔ اچھا کلاز میں کمپلیٹ میننگز اور سینس کا ہونا شرط نہیں ہے، لازم نہیں ہے، ہو بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی ہو سکتے، ٹھیک ہے۔ لیکن ایک شرط ہے، ورب کا ہونا لازم ہے، اگر ورب موجود نہیں ہے تو کلاز نہیں کہلائے گا، ورب کا ہونا لازم ہے، ورب کے بغیر کلاز نہیں کہلائے گا۔ یہاں پر سبجیکٹ بھی ہونا لازم ہے، یہاں سبجیکٹ ہونا لازم نہیں ہے، ٹھیک ہے۔
अभी मैं प्रूफ करूंगा और आपको बताऊंगा एक्सप्लेन करके. फ्रेज किसे कहते हैं? फ्रेज इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विच एक्ट्स एज वन, यानी यूनिट फंक्शन ऑफ अ सेंटेंस. सेंटेंस में यूनिट फंक्शन, वन फंक्शन होना जरूरी है. अब देखिए, फ्रेज उसे कहते हैं जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो, लेकिन वो सारे वर्ड्स जो उस ग्रुप में हैं वो मिलकर एक फंक्शन बना रहे हो, एक फंक्शन, यूनिट फंक्शन. अभी एक्सप्लेन करता हूँ फंक्शन से मुराद क्या है. भाई सेंटेंस में सब्जेक्ट एक फंक्शन है, वर्ब एक फंक्शन है, ऑब्जेक्ट एक फंक्शन है, एडवर्ब एक फंक्शन है, एटसेट्रा एटसेट्रा. ये सेंटेंस के फंक्शंस हैं. इसके लिए ग्रामर में जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है वो फंक्शन है. सब्जेक्ट इज द फंक्शन ऑफ अ सेंटेंस, वर्ब इज द फंक्शन ऑफ अ सेंटेंस. ठीक है, चले ये तीनों तो डेफिनेशंस आ गई तीनों की. अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ. सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं सेंटेंस और क्लॉज में. ठीक है, चले सेंटेंस और क्लॉज में क्या फर्क है देखिएगा. सेंटेंस के लिए मैंने कहा कि सेंटेंस क्या है, अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विच मस्ट हैव कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस एंड सब्जेक्ट एंड वर्ब. अब देखिएगा, मैं लिख रहा हूं ही वॉज रीडिंग अ बुक. ये एक सेंटेंस है, सिंपल सेंटेंस. इसमें सब्जेक्ट ये है जिसके बारे में बात हो रही है, हु वॉज रीडिंग अ बुक, ही. ये वर्ब है, ऑब्जेक्ट हो ना हो, ऑब्जेक्ट हो एडवर्ब हो कुछ भी हो, वो फंक्शन एसेंशियल नहीं है. एसेंशियल फंक्शंस ये है जिनके बगैर सेंटेंस नहीं बन सकता. ही वॉज रीडिंग अ बुक. कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस है, सब्जेक्ट भी है वर्ब भी है, कंप्लीट मैसेज कन्वे हो रहा है, सेंटेंस है. लेकिन अब देखिएगा, यही मैं यहां लिख रहा हूं, ही वॉज रीडिंग अ बुक वेन I entered. जब मैं दाखिल हुआ तो वो किताब पढ़ रहा था. When I entered, he was reading a book. अब कितने सेंटेंस हैं? दो? जी नहीं. फुल स्टॉप कितने हैं? एक. तो एक ही सेंटेंस होगा बिकॉज फुल स्टॉप इज द एंड ऑफ अ सेंटेंस. अगर ये दो सेंटेंस है तो दो एंड होते, मगर यहां तो एक ही एंड है तो एक सेंटेंस है. हाँ, इस एक सेंटेंस के दो हिस्से हैं, एक हिस्सा ये है एक हिस्सा ये है. ठीक है, ये एक क्लॉज है, हिस्से को कहते हैं क्लॉज, पार्ट को. ये एक क्लॉज है. अब जरा गौर कीजिएगा, इन दोनों क्लॉजेस में से मेन क्लॉज कौन सा है? तो आप कहेंगे सर जिसमें मेन इंफॉर्मेशन है, मेन इंफॉर्मेशन ये नहीं है, मेन इंफॉर्मेशन ये नहीं है व्हेन आई एंटर्ड, मेन इंफॉर्मेशन ये है ही वॉज रीडिंग अ बुक. ये है मेन क्लॉज या प्रिंसिपल क्लॉज. प्रिंसिपल का मतलब ही मेन है, प्रिंसिपल क्लॉज. ठीक है, जबकि ये सबऑर्डिनेट क्लॉज. अच्छा जी, ये तो इनके नाम हो गए. मेन क्लॉज में मेन इंफॉर्मेशन है, सबऑर्डिनेट क्लॉज उसके तहत इस्तेमाल हो रहा है, अंडर दैट मेन क्लॉज. या मैं आसान अल्फाज में कहूं, ये इंडिपेंडेंट क्लॉज है बिकॉज इट कैन बी यूज्ड इंडिपेंडेंटली एज अ सेंटेंस लाइक दिस. सेम है, अगर मैं यहां से निकाल के अलग लिख दूं तो ये एक कंप्लीट सेंटेंस भी बन सकता है. इसका मतलब इंडिपेंडेंट क्लॉज है. लेकिन अगर मैं इसे हटा दूं तो अब वो मीनिंगलेस है. व्हेन आई रीच देयर
जब मैं वहाँ पहुँचा तो अभी तो आप इंतज़ार कर रहे हैं बात मुकम्मल करने का, इसलिए कि ये मुकम्मल बात ही नहीं हुई। तो ये कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस नहीं है, ये डिपेंडेंट क्लॉज है, ये डिपेंडेंट क्लॉज है। सबऑर्डिनेट क्लॉज हमेशा डिपेंडेंट क्लॉज होता है, मेन क्लॉज इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है। इंडिपेंडेंट क्लॉज है यानी इसको सेपरेट करके लिख दिया जाए तो कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस देगा। डिपेंडेंट क्लॉज है, सेपरेट लिखा जाए तब भी सेंटेंस नहीं बन सकता क्योंकि कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस नहीं देगा। अब जरा गौर कीजिएगा डेफिनेशन पर, सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विच मस्ट हैव कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस एंड मस्ट हैव अ सब्जेक्ट एंड अ वर्ड। क्लॉज इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, देखिए ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, बट मे हैव और मे नॉट हैव कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस। हो भी सकते हैं कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस, नहीं भी हो सकते। इस क्लॉज में कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस हैं, अगर अलग करके लिख दिया जाए तो भी कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस कन्वे कर रहा है, लेकिन अगर इसे अलग करके लिखा जाए तो ये कंप्लीट मीनिंग्स एंड सेंस कन्वे नहीं कर रहा। तो मे हैव और मे नॉट हैव, बट बोथ द क्लॉजेस डज हैव वर्ब्स। इसमें भी वर्ब मौजूद है, इसमें भी वर्ब मौजूद है, एसेंशियल फंक्शन है वर्ब क्लॉज का। यूं सेंटेंस और क्लॉज डिफ्रेंशिएट हो गए और समझ में भी आ गए होंगे आई थिंक। तो अगले डेफिनेशन पर चलते हैं, फ्रेज। आइए फ्रेज को देखते हैं, ठीक है। फ्रेज किसे कहते हैं, अभी मैंने बताया था, अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विच एक्ट्स एज वन फंक्शन, फ्रेज। अब ये जरा समझिएगा, डिफरेंट बात है। फ्रेज is a group of words which acts as one function, unit function, one function। अब एक function बन जाए, जैसे देखिएगा अगर मैंने कहा he eats food, who eats food, he, सब्जेक्ट है क्योंकि इसके बारे में बात हो रही है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है। इस सेंटेंस में तीन फंक्शंस हैं, एक सब्जेक्ट है, एक वर्ब है, एक ऑब्जेक्ट है, तीनों फंक्शंस मिलकर बना रहे हैं सेंटेंस। अगला सेंटेंस देखिएगा, she and I will go to school by bus। अब जरा गौर से देखिएगा फ्रेज, यहां सब्जेक्ट क्या था, ही, वर्ब क्या था, ईट्स, फूड क्या था, ऑब्जेक्ट। एक फंक्शन है सब्जेक्ट और एक ही वर्ड है, एक फंक्शन है वर्ब एक ही वर्ड है, एक फंक्शन है ऑब्जेक्ट एक ही वर्ड है। यहां सब्जेक्ट क्या है, आप खुद कहेंगे शी एंड आई, सब्जेक्ट क्या एक वर्ड है, जी नहीं, दो प्रोनाउंस और एक कंजंक्शन, तीन वर्ड्स मिलकर बना रहे हैं ये एक फंक्शन। ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को जो एक फंक्शन बना रहे हो कहते हैं फ्रेज। तो इसका नाम हो गया सब्जेक्ट फ्रेज। आगे चलें, विल गो, ये दो वर्ड्स हैं, दोनों वर्ब हैं, ये ऑक्सिलरी वर्ब है, ये मेन वर्ब है, दोनों ने मिलकर बनाया है एक फंक्शन वर्ब, लेकिन ये एक फंक्शन क्योंकि एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स के हालत में है इसलिए कहलाएगा वर्ब फ्रेज। अच्छा, इसको फ्रेजल वर्ब से कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, वो अलग चीज़ है, ये वर्ब फ्रेज है। टू स्कूल, ये क्या है भाई, ये वेयर का आंसर है, और वेयर का आंसर क्या होता है, एडवर्ब। देखिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, व्हेन, वेयर, व्हाई, हाउ के आंसर्स हमेशा क्या होते हैं, एडवर्ब होते हैं, ठीक है। तो ये वेयर का आंसर है, एडवर्ब है। अब अगर मैं आपसे पूछूं शी एंड आई विल गो वेयर, टू स्कूल, टू स्कूल इज द आंसर ऑफ वेयर, एडवर्ब है, मगर क्या ये सिंगल वर्ड है, जी नहीं, एक प्रपोजिशन है,
और यू कैन से एडवर्ब पार्टिकल एक प्रपोजिशन है, एक नाउन है, दोनों वर्ड्स मिलकर बना रहे हैं एक फंक्शन दैट इज एडवर्ब, तो ये कहलाएगा एडवर्ब फ्रेज, एडवर्ब फ्रेज। और बाय बस, ये पूरा हाउ का आंसर है, हाउ का आंसर भी एडवर्ब होता है, तो ये भी एडवर्ब है जनाब। लेकिन क्या ये एक फंक्शन है? जी हाँ, फंक्शन तो एक ही है, उसका नाम है एडवर्ब। वर्ड्स दो हैं, एक प्रपोजिशन और दूसरा नाउन, दोनों ने मिलकर बनाया एक फंक्शन, तो ये कहलाएगा एडवर्ब फ्रेज। तो इस सेंटेंस में चार फ्रेजेस इस्तेमाल हुए हैं, एक सब्जेक्ट फ्रेज, एक वर्ब फ्रेज, एक एडवर्ब फ्रेज और एक और एडवर्ब फ्रेज, लेकिन इस सेंटेंस में तो एक भी फ्रेज इस्तेमाल नहीं हुआ। ठीक है, अच्छा, तो फ्रेज क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है और एक फंक्शन बना रहा है दैट इज सब्जेक्ट, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है और एक फंक्शन बना रहा है दैट इज वर्ब, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है और एक फंक्शन बना रहा है दैट इज एडवर्ब, और ये भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स है और एक फंक्शन बना रहा है दैट इज एडवर्ब। तो फ्रेज आई थिंक क्लियर हो गया होगा आपकी नज़र में। इसके अलावा भी फ्रेजेज होते हैं, ऑब्जेक्ट फ्रेज भी होता है, फ्रेजल वर्ब खुद एक फ्रेज होता है जिसे प्रपोजिशनल फ्रेज भी कहते हैं, प्रपोजिशनल फ्रेज कहते हैं, और idiom भी एक फ्रेज होता है। इन ब्लैक एंड वाइट दैट इज एन idiom, दैट इज एन idiom इन ब्लैक एंड वाइट। द जस्टिस, द चीफ जस्टिस डिमांडेड द प्रूफ्स इन ब्लैक एंड वाइट, द चीफ जस्टिस डिमांडेड द एविडेंसेस इन ब्लैक एंड वाइट। चीफ जस्टिस ने सबूत तलब किए तहरीरी तौर पर, इन ब्लैक एंड वाइट यानी लिखे हुए तहरीरी सबूत, इन ब्लैक एंड वाइट कहते हैं इन रिटन फॉर्म। बट इन ब्लैक एंड वाइट, इन ब्लैक एंड वाइट चार वर्ड्स हैं मिलकर बना रहे हैं एक idiom, दैट इज वन फंक्शन, दिस इज कॉल्ड idiomatic फ्रेज। देर आर नंबर ऑफ काइंड ऑफ फ्रेजेस, वी विल डिस्कस लेटर। आज के लिए इतना ही काफ़ी आई थिंक। सब सेंटेंस, क्लॉज और फ्रेज में डिफ्रेंशिएट कर लिया हमने, तीनों को डिफाइन भी कर दिया हमने, एग्जाम्पल्स भी देख ली। थैंक यू वेरी मच, सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें। नवेद नकवी मेरा नाम है, हमेशा याद रखें। थैंक यू वेरी मच।